अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुशामदीद। आज की इस वीडियो में बात करेंगे बहुत ज़्यादा जिन बच्चों को खांसी हो जाती है, सर्दी गर्मी जो है बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, छोटे बच्चे जो है बलगम नहीं निकाल पाते तो उनको बहुत ज़्यादा शदीद खांसी लगती है। तो इस तरह माएँ परेशान हो जाती हैं, तरह तरह के शरबत पिलाती हैं मगर उनको परेशानी नहीं जाती। आज हम घर बैठे ही आपका इलाज करेंगे, जो कि बहुत बड़ा आपका जो है किचन है, जो बहुत बड़ा दवाखाना है, जो कि लोग नहीं समझते कि हमारे किचन में ऐसी चीज़ें पड़ी हैं जिससे हम इलाज कर सकते हैं। तो आप ज़रूर अपने किचन से जो दवाएं लेंगे उसका इलाज कर सकते हैं, अपने बच्चों की खांसी को दूर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। जी तो नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने घरों में खुश आबाद रखे, आपके सारे बच्चे बड़े बूढ़े सबको अल्लाह ताला सेहत ज़िंदगी और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आज की इस वीडियो में हम दिखा रहे थे मुनक्का, जो कि आप देख रहे हैं। मुनक्का आपको आसानी से मिल जाएगी, जहाँ से आप सौदा सलफ लेते हैं या पंसार की दुकान से आपको मुनक्का मिल जाएगी। मुनक्का जो है मेरे पास इस वक्त थोड़ी छोटी है, बड़ी भी होती हैं, जो कि बड़े अंगूर को जो है सुखाकर ये मुनक्का बन जाती है। इसके अंदर बीज होते हैं, तो इन बीजों को आपने निकाल लेना है। इसके बाद जो है आपने मुलट्ठी ले लेनी है। मुलट्ठी का जो है आपने पाउडर अच्छे तरीके से बना लेना है, जो कि ये आपके घर में मुलट्ठी मौजूद होनी चाहिए, क्योंकि ये आपको आसानी से पंसार की दुकान से मिल जाएगी। आपने मुलट्ठी का पाउडर बना लेना अच्छे तरीके से, और आपने हल्दी ले लेनी है। हल्दी जो है ये भी मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने मेरी बात पर अमल करके जो है साबुत हल्दी का पाउडर बना लिया होगा। तो ये आपके खानों में आप इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो आपने अपने किचन से ये आधी चुटकी हल्दी, आधी चुटकी आपने मुलट्ठी का पाउडर और मुनक्का का बीज, आपने एक अदद मुनक्का लेकर इसका बीज निकाल लेना। इसके अंदर आपने क्या करना है, मुनक्का को खोल लेना है। मुनक्का को खोलने के बाद आपने इसका जब बीज निकाल लेंगे तो इस तरह है बीज निकलेगा इसके अंदर से। तो फिर आपने जो है इसको बीज को निकालने के बाद जो है आपने तो इसके अंदर बीज जब निकाल लेंगे तो इसके बाद आपने इसके अंदर मुलट्ठी का एक चुटकी और मुलट्ठी सॉरी आधी चुटकी और आधी चुटकी जो है आपने जो है इसके अंदर हल्दी, इन दोनों चीज़ों को डालकर आपने थोड़ा सा इसको तवे पर गर्म कर लेना है। जब ये थोड़ा सा गर्म कर लें तो आप बच्चे को दें, चबाकर खा लें। मुकम्मल खांसी का इलाज है ये, बिल्कुल आपका बेहतरीन इलाज हो गया घर बैठे ही, और बच्चे की खांसी दूर हो जाएगी। अगर आप रात को ये खिलाते हैं तो रात को ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगी बच्चे को, क्योंकि रात को जो है बच्चे पानी वगैरह नहीं पीते या कुछ और बाहर की चीज़ें नहीं खाते, जिससे जो है उसको खांसी का हमला जो है नहीं होगा। क्योंकि अगर आप रात को ये इस्तेमाल करवाते, सुबह नाश्ते के बाद भी इसी तरह एक मुनक्का लेकर इसके बीज निकालकर आपने इन चीज़ों को जो है मिलाकर आपने थोड़ा सा गर्म करके बच्चे को खिला देना है, ताकि बच्चे जो है खुश होकर खा भी लेंगे। दवा की दवा और मज़े की चीज़ भी बच्चे समझेंगे कि हमें बहुत मज़े की चीज़ मिल गई। तो ये उनका बेहतरीन और उम्दा इलाज है। आप बच्चों को अगर बैठे इस चीज़ से इलाज कीजिए और खांसी को दूर भगाएं। महंगे से महंगे शरबत पीने की आप ज़रूरत नहीं है, ये घर बैठे ही आपके लिए एक उम्दा नुस्खा तैयार हो गया। तो अगर बड़े हैं तो बड़ों को आप 2 मुनक्का का जो है इसी तरह ये अमल करना है। 2 मुनक्का आप उनको दे सकते हैं। बड़ों को भी, बड़े बच्चों को जैसे थोड़ा बड़े बच्चे हैं उनको भी आप दे सकते हैं, उनकी भी खांसी का इलाज है। तो ये बहुत ज़्यादा उम्दा इलाज रहा। जिन लोगों ने भी इस्तेमाल करवाया अपने बच्चों को, उनको बहुत फ़ायदा मिला। जब मुझे फीडबैक मिला तो मुझे बहुत खुशी हुई। तो मैं अपने घर में अपने बच्चों का इलाज इसी तरह कर लेती थी। छोटे जब मेरे बच्चे होते थे तो मैं उनका इलाज घर बैठे ही इन चीज़ों का इस्तेमाल करके खांसी को दूर कर लेती थी। क्योंकि और भी बहुत ज़्यादा ऐसी बीमारियाँ, बुखार है, सर दर्द है, नज़ला ज़ुकाम है, तो इन चीज़ों का जो है घर बैठे ही आप बहुत आसानी से इलाज कर सकते हैं। बल्कि मैंने इतनी सारी वीडियो बनाई हैं जिसमें जो है आपकी हर बीमारी का आपको जो है इलाज मिलेगा। मेरी वीडियो को देखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक करें और जो है बेल आइकन को दबाएंगे तो सबसे पहले मेरी वीडियो आपके सामने होगी, और आप घर बैठे अपने बच्चों का, बड़ों का, अपने प्यारों का इलाज कर सकते हैं और अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।